अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी ये रेसिपी थी मुंबई स्पेशल पाव भाजी। इसकी पूरी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पे जाएं और वहां से जाके ब्राउज़ कर सकते हैं। और आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और बताएं कैसा है। इसे कमेंट करें और शेयर करें, लाइक करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें। और हमारे चैनल पे कुछ रेसिपी की वीडियो अभी है रेडी, आप उसे भी ब्राउज़ करें। और आप जो भी आपकी पसंदीदा डिश है उसे देखकर आप ट्राई करें बनाने के लिए। और कमेंट ज़रूर करें, सपोर्ट करते रहें इस तरह। और आपका हमें सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।